एवं आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर एक बड़ खबर सामना आसी अथवा पाणीपाग जनित एक विशेष सूचना सामना आसी। वर्तमान जहाँ सूचना मिली बंगोपसागर घूर्णिबल सक्रिय रही 4 दिन जाए राज्य में प्रबल होता वर्षार संभावना को नहीं आंचलिक जलवायु केन्द्र पक्षर केतेक जिला को येलो वार्निंग जारी कर तेबे केउ सब जिले में अधिक मात्रा वर्षा रही एवं केउ जिले में बिजुली घड़घड़ी सहित अधिक मात्रा वज्रपात रही ताने वीडियो संपूर्ण अपडेट पाइपर पूर्व वीडियो को लाइक करंतु चैनल को सब्सक्राइब करी पाखर थिबा बेल आइकन को दबाई ऑल नोटिफिकेशन उपरे ऑन कर रखंतु जाफल न्यूज लेटेस्ट वीडियो अथवा पाणीपाग जनित विशेष सूचना आम चैनल रे आपण पाई परिबे। ताले लेट न करी चलंतु खबर उपरे नजर पकाइबा। वर्तमान जहाँ सूचना मिली बंगोपसागर सृष्टि होता एक घूर्णिबलय प्रभाव ओडिशा रे विभिन्न जिले में प्रबल होता वर्षा लगी रही घूर्णिबलयटी घूर्णीभूत हो लघुचाप परिणत होबार संभावना रही। यह प्रभाव में आसंता 4 दिन जाए राज्य में प्रबल प्रतिकूल वर्षा हो पूर्वानुमान कर विभिन्न जिला को येलो वार्निंग जारी कर भुवनेश्वर आंचलिक पाणीपाग केन्द्र पक्षर सूचना दी जाइए। मंगलवार अथवा आज वर्षा ओडिशा रे 28 जिला को येलो वार्निंग जारी कर सोनपुर और बौद्ध जिला को छाड़ी बाकी सबु जिले में प्रबल प्रतिकूल वर्षार संभावना रही। किछि स्थान में वर्षा सह बिजुली घड़घड़ी हेबा बोली आंचलिक जलवायु केन्द्र पक्षर पूर्वानुमान कर बुधवार दिन वर्षा नवरंगपुर नुआपड़ा बलांगीर कलाहांडी रायगड़ा और कोरापुट जिले में प्रबल प्रतिकूल वर्षा येलो वार्निंग जारी कर सब जिले में 7 ରୁ 11 सेंटीमीटर जाए वर्षा होबार संभावना रही। अन्यपटे बंगोपसागर सक्रिय थिबा घूर्णिबलय जुलाई 16 तारिख सुधा लघुचाप परिणत होबार संभावना रही। परे 19 तारिख बेलू यह गभीर अवपात परिणत होगा बोली पाणीपाग केन्द्र पक्षर आकलन कर एबे ओडिशा रे मौसुमी सक्रिय रही बेले लघुचाप प्रभाव राज्य में अधिकरू अधिक संभावना रही वर्षार फल उपकूल और दक्षिण अभ्यंतरीण ओडिशार वर्षा परिमाण बढ़ी पारे बोली पाणीपाग केन्द्र पक्षर आकलन कर मुख्य खबर आपण केउ जिल्ला आम वीडियो को देखुछंती आपण अंचल में वर्षार परिमाण केउ भली रही एवं केते प्रतिशत वर्षा होचे वीडियो रे कमेंट बॉक्स रे निश्चय कमेंट करी जणांतो। तो यह आज मुख्य खबर जदि वीडियोटी आपको भल लगी था वीडियो को लाइक करूँ सांगसाथी मान सहित वीडियोटी को अधिक मात्रा शेयर करूँ। जदि आम चैनल आप अच्छा प्रथम थर आम चैनल आप वीडियो देखुं चैनल को सब्सक्राइब कर पाखर बेल आइकन को दबाई ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर रखते जहाँफल न्यूज लेटेस्ट वीडियो अथवा पाणीपाग जनित विशेष सूचना आम चैनल आप पाई परिबे। रिपोर्ट स्वागत ओडिशा।